जैसा कि आप जानते हैं, खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए हम खाद्य पदार्थों को रेफ्रिजरेटर में रखते हैं। वास्तव में ऐसा क्या होता है कि रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ सुरक्षित रहते हैं? ये प्रश्न आपका कंपटीशन में भी पूछा जाता है। हमने ये प्रश्न आपका यूपीपीसीएस से सिलेक्ट किया है। वास्तव में रेफ्रिजरेटर में जैव रासायनिक प्रक्रिया धीमी हो जाती है, जिससे खाद्य पदार्थ सुरक्षित रहते हैं। लेकिन अगर हम खाद्य पदार्थों को बहुत लंबे समय तक रख देते हैं तो वो खराब हो जाते हैं, चाहे वो रेफ्रिजरेटर में ही क्यों ना रखा हो।